फ्रेंड, मैं हूं स्वाति। मैं आज बनाने जा रही हूं दही बड़ा। दही बड़ा बनाने के लिए मैंने उड़द की दाल को 5-6 घंटे तक भिगो के रखा था और इसके फूल जाने के बाद मैं इसका दरदरा पेस्ट बना ली हूँ। और इसमें मैं अब इंग्रेडिएंट्स डालूँगी। ये 2 ग्रीन कटी हुई चिली, ये दरदरा कुटा हुआ जीरा और काली मिर्च, और ये क्रश किए हुए आदि, जिंजर, और ये थोड़े से कोरिएंडर लीफ आपको डालने हैं इसमें। और स्वाद अनुसार नमक, थोड़े चटपटे के लिए अच्छे से नमक डालें। और आपको इसमें थोड़े से हल्दी ऐड करने हैं कलर के लिए। और थोड़ी सी हींग भी डालनी है। अभी इसको आपको अच्छे से मिक्स कर लेने हैं। और दही बड़े तभी आपके सॉफ्ट बनेंगे जब ये पानी में आप चेक कर लीजिएगा कि वो अगर ऊपर आ जाते हैं तो आपके दही बड़े अच्छे बनेंगे और सॉफ्ट बनेंगे। दही बड़े के बैटर को टेस्ट करने के लिए आपको एक बाउल में पानी लेकर ऐसे टेस्ट करने होते हैं कि अगर ये ऊपर आने लगेंगे तो सोचिए कि आपके बैटर बहुत अच्छे तैयार हुए हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। अभी मैंने तेल को गरम कर लिया है फुल फ्लेम पे। अभी मैं इस बड़े को तेल में डालूंगी। ऐसे आपको बड़े को डालने हैं गोल गोल शेप में। अभी इसे मीडियम फ्लेम पे लाइट ब्राउन होने तक तल लेना है इस बड़े को। अभी मैं इसको पलट देती हूँ दूसरे साइड से, कि दूसरी साइड भी ये ब्राउन हो। सभी बड़े को एक एक करके आपको पलट लेने हैं। और 6 से 7 बड़े एक बार में आप तलें। ज़्यादा नहीं डालने हैं आपको, नहीं तो ये पलट में आपको तकलीफ होगी। बड़े को आपको मीडियम फ्लेम पे तलने हैं क्योंकि ये अंदर से कच्चे ना रह जाए। मीडियम फ्लेम से तलने से ये बाहर भी अच्छे से ब्राउन होंगे और अंदर का भी अच्छे से पक जाएंगे। अभी ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब मैं इसे निकाल लूँगी बाहर। बड़े तैयार होने के बाद मैंने अभी दही को मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें सादा नमक स्वाद अनुसार डालूंगी, फिर थोड़े से काले नमक, वन टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून जीरा पाउडर रोस्टेड। अभी मैं इसको मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें दही बड़े को डालूँगी। अब थोड़े से इसमें कोरिएंडर लीफ भी डाल लेने हैं, जिससे कि ये दिखती है बहुत खूबसूरत और टेस्टी, इसके टेस्ट भी बहुत अच्छे आते हैं।
अभी इसको सर्व करने के लिए हमें टमाटो सॉस या इमली की चटनी के साथ आप दे सकते हैं। थैंक यू।